Apoorva, my question to you. There are biopics of leaders, cricketers, but Haseena Parkar, like, what a unique subject. Why did you focus particularly categorically on this subject? Yes. Because I think the story of Haseena is very interesting. जो उनकी लाइफ स्टोरी है वो किसी की औरत भी की हो सकती है चाहे हसीना हो या सरिता हो या कोई भी हो क्योंकि what she has gone through in her life because of certain things her brother has done and like the promo says के आप मेरे आपके पैरों के निशान पे you know so I thought her life was very interesting I was actually approached to make a film on Dawood Ibrahim and I said that that subject was done to death and I don't think anyone can play that role better than Ajay Devgan because I loved the way he played it in Company. And they said, no, you don't know Dawood's story when he was younger and I should meet his family. And that's when I first met the family and when Haseena ji started talking about her life from when she was young to when she became older. Just the tragedies which have happened and what she's gone through in her personal life, I thought that was extremely interesting. And therefore, I decided to make this movie. Sure, sir. Thank you. Shraddha, my question to you is, here's the mic. This is such a different character you're playing. We've seen all your past films and you've been playing a modern girl, urban girl. But the accent, ever since the poster has been released, you know, there's we are all awestruck. Anything you would like to share about such a different character you're portraying? Definitely पहली बार एक बहुत ही अलग किरदार See they are so excited to know निभा रही हूँ Oh sorry I was like what was that sound मेरी बहन माइक ले और आप बलून फोड़े ना मुझे लगा कि किसी ने ताली बजाई Sorry I didn't know it was your balloon Sorry that it burst But you don't want? Oh, lovely! At home, so give some to us. तो बहुत ही अलग किरदार है और I think कि उस वक्त जब मुझे कोई भी जो भी offers आ रहे थे, वो काफी मतलब एक किस्म के characters offer हो रहे थे मुझे. और जब अपू सर ने ये फिल्म ऑफर की मुझे लगा कि बहुत ही ड्रास्टिकली डिफरेंट कैरेक्टर बहुत ही ड्रास्टिकली डिफरेंट अलग किरदार होगा मेरे लिए निभाने के लिए तो मुझे कहानी ख़ास तौर पे बहुत अच्छी लगी और इस्पेशली क्योंकि ये एक ट्रू स्टोरी है तो उस वजह से आई फेल्ट कि आई रियली वांटेड टू बी अ पार्ट ऑफ दिस फिल्म And with this, we witness your true versatility. Sddhanth? That I don't know. That we'll know on 22nd of September. Absolutely. Jab audience dekhne jayegi, the audience sabse badi judge hai. Aur wahi tay karti hai ki unko kaun si film pasand aati hai, kiska kaam, Wholeheartedly. Kaisa kaam pasand aata hai, to wo unhi pe chhod denge decide karne. Sure. Sddhanth, from real life siblings to real life, anything you would like to say? Who's elder amongst both of you? आपको क्या लगता है कौन बड़ा है मुझे तो दोनों बराबर ही लगते ट्विंस एक्चुअली उम्र में ये मुझसे बड़े हैं पर कभी कभी मुझे लगता है पर ये डांट खाते थे सेट पे कौन किनकी आपकी या मैं मैं क्यों डांटूंगी इन्हें हमें सिर्फ एक ही शख्स डांटते थे वो एक्चुअली वो डांटते बहुत प्यार से बिल्कुल डांटते भी नहीं थे अपू सर इनफैक्ट इनसे काम इंसान हमारे सेट पे था ही नहीं और गिवन दैट ही इज द डायरेक्टर ऑफ द फिल्म पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी हमेशा डायरेक्टर के शोल्डर पे होती है तो जब आपके डायरेक्टर इतने पॉजिटिव और काम रहते हैं तो सबके लिए वो माहौल एक इजी मतलब काम थोड़ा ऐसे स्ट्रेस फ्री माहौल थोड़ा सा बन जाता है फिर और स्पेशली इतनी इंटेंस फिल्म है ये और काम रहना ऑन सेट बहुत मुश्किल है यू नो एंड ही वाज वेरी काम या सो विल यू चूज रियल लाइफ सिब्लिंग्स और रियल लाइफ ऑफ कोर्स रियल लाइफ सिब्लिंग बट बहुत ही कम सिब्लिंग्स को ऐसा मौका मिलता है कि पर्दे पर साथ में बहन भाई प्ले करें और मैं बहुत ही थैंकफुल हूँ अपूर्व सर को कि हमें मौका मिला
और just waiting for Friday now. Friday जाकर देखिए फिल्म और देखिए हमने क्या किया. We've all blocked our calendars. Question to Ankur. Ankur, you're playing husband of HASEENA PARKAR. How was your experience shooting with Shraddha? See, बहुत ही अच्छा experience था. Shraddha एक बहुत ही talented actress हैं, खूबसूरत भी हैं. तो उनके साथ काम करना मतलब मेरे को उनके साथ जो हस्बैंड का रोल करना था, इट वाज वेरी इजी टू गेट इनटू द कैरेक्टर बिकॉज़ शी वाज आल्सो वेरी प्रिपेयर्ड एंड थरो विद द हर कैरेक्टर. सो इट वाज अ ग्रेट एक्सपीरियंस. श्योर. नाउ वी आर गोइंग टू ओपन द हाउस फॉर द क्वेश्चंस. हाय मैम, माय क्वेश्चन इज फ्रॉम श्रद्धा मैम. हाउ यू कैन एबल टू क्रॉस दैट ऑब्स्टेकल व्हाइल वर्किंग ऑन योर एक्सेंट पर्टिकुलरली? या एक्चुअली एक्सेंट तो कोई अलग एक्सेंट नहीं है, वॉइस टोन आई थिंक जो आप पूछना चाह रही है. वो जब आपा बन जाती हैं तब वो बेस जो वॉइस में थोड़ा लोअर जो था वो एक्चुअली उसमें हमने कोई ऐसा कंप्यूटराइजेशन या कुछ नहीं किया है, वो मेरी ही आवाज़ है. और जब हम आई वॉज गोइंग टू कॉल यू आपा सर राइट नाउ, अप्पू सर, जब अप्पू सर और हम डिस्कस कर रहे थे कि जैसे हसीना एज शी पासिस हर थर्टीज यू नो देर इज़ अ मैच्योरिटी दैट स्टार्ट्स कमिंग इन एज यू नो शी कीप्स ग्रोइंग अप. एंड हमें लगा कि यू नो एंड ऑफकोर्स ही स्पोकन टू हर सो ही न्यू हाउ शी साउंडेड, सो वी ट्राइड टू गेट दैट वॉइस एज क्लोज टू पॉसिबल. तो मैंने कोशिश की एंड ऑफकोर्स वॉइस मॉड्यूलेशन करना पड़ा. एंड आप जब थोड़ा मैं कभी कभार रियाज करती हूँ फॉर टू सिंग सो दैट हेल्प्स यू एज वेल, पर आई कॉन्ट डू दैट वॉइस राइट नाउ. मैं बिल्कुल नहीं कर पाऊँगी क्योंकि प्रोस्थेटिक्स होते थे इन द माउथ एंड उसी वक्त सेट पे ही मतलब इट यूज टू बी पॉसिबल फॉर दैट टू हैपन बिकॉज राइट नाउ इफ़ यू टेल मी टू मेक दैट वॉइस बिल्कुल नहीं होगा. अभी मैं कोशिश भी करूंगी तो नहीं होगा. हेलो श्रद्धा मैम. हेलो मैम, माई सेल्फ आशीष फ्रॉम बोलविंदा. हेलो आशीष. तो मेरा क्वेश्चन आपसे है पहला कि एक क्यूट एक्ट्रेस होने के नाते और आपका हसीना पारकर तक का जो सफर है, थैंक यू सो मच, वो कितना चैलेंजिंग रहा आपके लिए? एक्चुअली ये आपने अभी मुझे कॉम्प्लीमेंट दिया है सो थैंक यू सो मच. खुद को तो मैं कोई कभी लेबल देना नहीं चाहूँगी कि मैं इस किस्म की एक्ट्रेस हूँ या मेरा ये इमेज है या मेरा वो इमेज है. लेकिन डेफिनेटली जब ये फिल्म अनाउंस हुई हसीना पारकर और पहला लुक जब आया था तब ज़्यादा करके लोग मुझसे पूछने लगे कि ये बहुत और कहने लगे कि ये बहुत ही अलग है आपके पहले काम से. और ये भी कहने लगे कि काफ़ी अनएक्सपेक्टेड है क्योंकि ज़्यादा मतलब रोमांटिक किस्म की फिल्में करती आई हूँ. यस. और पर मुझे एज़ यू नो बहुत मतलब यही मैंने दिमाग में रखा जब नरेशन मुझे मिला कि मुझे कहानी कैसी लगी. और मुझे कहानी बहुत बहुत दिलचस्प लगी, ख़ास करके क्योंकि जैसे मैंने कहा इट्स अ ट्रू स्टोरी और जो कुछ इस औरत पे बीती है सारे जो इंसिडेंसेस हैं हम फिल्म में देव ऑल बिन ट्रू, सब एक्चुअली हुए हैं. तो आई वाज वेरी हैप्पी एंड क्योंकि एक चैलेंज होने वाला था मेरे लिए, बिग चैलेंज. श्रद्धा, हाय, हिमांशु दिस साइड फ्रॉम U24. हाय हिमांशु. श्रद्धा, सबसे पहले तो काफ़ी सालों बाद आपको एक नए कैरेक्टर में हम लोग आपको देखेंगे, तो कैसा ओवरऑल आपका एक्सपीरियंस रहा और शूटिंग के दौरान आपने हसीना को कितनी बारीकियों से मतलब समझा, उनकी लाइफ को जिया, कैसी थी वो, मतलब कुछ उनके बारे में अगर आप बताएं तो? अफसोस की बात ये है कि मुझे मौका नहीं मिला उनसे मिलने का. वो 2014 में गुजर गई थी और अप्पू सर मिले थे उनके साथ, उन्होंने बहुत वक्त बिताया. तो उनका रिसर्च जो था उन्होंने तकरीबन 2 साल रिसर्च किया, बहुत मजबूती से उन्होंने रिसर्च किया और वो हम सब के लिए एक इंसाइक्लोपीडिया के जैसे थे सेट पर और तैयारी के वक्त. तो बहुत सारे जो किस्से थे हसीना जी ने उनसे शेयर किया, वो हमेशा हमसे शेयर करते थे. और हम भी हसीना जी के फैमिली से मिले, उनके साथ वक्त बिताया, समझने की कोशिश की कि वो कैसी थीं, उनका व्यवहार कैसा था, उनके पसंद क्या थे वगैरह वगैरह. एंड
ये था. एंड ऑफ कोर्स मैंने और भैया ने हमने, क्योंकि टाइम स्पैन भी होता है फिल्म में, तो हमें वेट भी पुट ऑन करना पड़ा. तो तकरीबन 7 से 8 किलो हमने, नहीं मैंने गेन किए. भैया हाउ मच डिड यू? मैंने 10 किलो गेन किए थे. और की कोशिश जारी है अभी मेरी भी, पर थोड़ा हो रहा है अभी. बहुत डिफ़िकल्ट है जब आपको खाना बहुत पसंद है. पर तो वो किया. और एक्चुअली पहली बार मैं बड़े पर्दे पे एक ज़्यादा वक्त के लिए आई एम प्लेइंग अ मदर. तो ऑब्वियसली क्योंकि मुझे वो एक्सपीरियंस मैंने नहीं किया है टू बिकम अ मॉम, तो मैंने वीडियोस देखे टू अंडरस्टैंड कि अगर यू नो प्रेगनेंसी के दौरान कैसा महसूस होता होगा. फॉर अ वुमन इट्स अ वेरी बिग थिंग व्हेन यू बिकम अ मदर, इट्स अ माइलस्टोन. तो वो समझने की कोशिश की, क्योंकि और बहुत इम्पॉर्टेंट था कि मैं वो समझूँ, क्योंकि जो लॉस हसीना एक्सपीरियंस करती है फिल्म में, अगर आई थिंक जितना मैं वो समझ पाई कि व्हाट इट फील्स लाइक टू बी अ मदर, आई वुड एक्सपीरियंस द लॉस ऑल्सो अलॉट मोर. यस अपूर्व सर,